Hey guys, hi. This is Abhishek, Master Teacher of Physics, Ad Vedantu. Kaise chal rahi hai bachche ki zindagi? Welcome back to the NCERT Solution Series. And today we are starting the exercise series today. Hai na? Humne in-text box ke question sare kar liye electricity chapter ke. I hope you guys know we are in electricity chapter na. So electricity chapter ke sare textbooks ke andar ke chapter ke beech ke sare questions humne kar liye hain. Aaj hamara jo hone wala hai, wo hone wala hai hamara apna electricity ka exercises ke question number 1, 2 and 3. Jo pehla, dusra aur teesra question exercise mein, wo aaj hum karne wale hain. Bahut zyada maza aayega kyunki bahut sare interesting questions hain exercise mein. To get ready, let's go forward and start the session. Before that, I'm pretty sure ki you already have watched this entire playlist series. If in case you haven't, I'm just letting you know ki bhai pura ka pura chapter ready hai, pure detail mein padhaya hua hai, har ek topic ko zarur dekhna in sare series ko. So this is the link for that, bdnt.in/electricity20. jaise is link pe chale jaoge aapko ye pura ka pura playlist mil jayega. 2019 ka playlist ready hai, agar aap chahte ho to wo bhi dekh lena, hamare home page pe aapko mil jayegi channel ke. Uske alawa, do not forget, if in case you want to subscribe to us for long term, जहाँ पे आपके सारे doubts solve हो जाएंगे, आपको hand written notes of the teachers मिल जाएंगे, आपको मिल जाएगा competitive examinations के लिए training, आपको मिल जाएगी tests and assignments, आपको मिल जाएगा अपना schedule choose करने का option, आपको मिल जाएगा अपने language को choose करने का option, English को पढ़ना है या हिंदी पढ़ना है. तो all of these people are definitely possible and all of this per class lesser than 10 rupees as I always say. So go on to this particular link bdnt.in/ytpro and वहाँ पे coupon code है मेरा AK Pro. पूरे website को देखो, मजा आ जाए. Go forward for payment. AK Pro coupon code है, डाल देना, मजा आ जाएगा. ठीक है, let's go forward for the question number 1 right now. A very interesting and a very famous question जो मेरे ख्याल से बहुत बच्चे जो NCERT करते हैं वो इस question में आके जरूर अटकते हैं. बहुत सारे बच्चे अटकते हैं, मेरे को पता है, क्योंकि बच्चे आके बोलते हैं सर सो करना कैसे. लेकिन है ये इतना सिंपल ना, बहुत ही ज्यादा सिंपल क्वेश्चन है, दिखाता हूं कैसे करना है. देखो ध्यान से, अ पीस ऑफ वायर ऑफ रेजिस्टेंस आर इज कट इनटू 5 इक्वल पार्ट्स. सबसे पहले तो भाई एक वायर है. क्या है? एक वायर है. इस वायर का लेंथ है एल, इसका रेजिस्टेंस है आर. इसको लिखने के बाद मैं आपको एक चीज रिमाइंड करवाना चाहूंगा कि रेजिस्टेंस और लेंथ में क्या रिलेशनशिप है. आपको पता है, अगर आपने चैप्टर पढ़ा होगा, रेजिस्टेंस इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द लेंथ, है ना. रेजिस्टेंस का फॉर्मूला ये होता है R is equal to rho L upon A. From this formula we can very clearly see resistance proportional to length. अगर length कम होगी तो resistance भी कम होगा, अगर resistance कम होगी तो length भी कम होगा. और कैसे कम होगा? Proportionally. जैसे अगर length दुगना हो रहा है, resistance भी दुगना होगा. अगर length half हो रही है तो resistance भी half हो जाएगी. ऐसे relationship के बीच में, correct. तो जब ये कहा जाता है कि इस पूरे वायर को मैंने 5 भागों में डिवाइड कर दिया, अगर मैं इसको आधा करता तो लेंथ आधी आधी हो जाती, रेजिस्टेंस भी आधा आधा हो जाता. अगर मैं इसको 3 पार्ट में डिवाइड करता तो लेंथ 3 में डिवाइड होती, रेजिस्टेंस भी 3 में डिवाइड होता. तो जब यहां पे लेंथ को 5 भाग में डिवाइड कर दिया तो रेजिस्टेंस भी 5 भाग में डिवाइड हो जाएगी ना. लाइक अ सिंपल पिज्जा का पीस, पिज्जा का स्लाइस उठा लो. एक पिज्जा को 5 या 6 भाग में काटा जाता है, वैसे काट लो. वैसे ही हर एक इंसान को जब लेंथ कट जाती है तो रेजिस्टेंस भी कट जाता है. खत्म, सिंपल सी बात. ये दिमाग में आना है. तो जब मैंने लेंथ को काट के 5 भाग में डिवाइड कर दिया, जैसे ये मेरा पहला पार्ट, लेंथ कट गई 2, 3, 4, 5, 5 भागों में कट गई लेंथ, 5 भागों में कट गया. तो लेंथ के 5 हिस्से हो गए. तो हर एक का लेंथ कितना हो गया? L by 5 और L by 5, है ना. जब मैं सारे L by 5 को जोड़ूंगा, जब मैं सारे L by 5 को जोड़ूं, कितना मिल जाएगा मुझे? L by 5 plus dot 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 plus 5 L by 5. यहाँ पे 5 L by 5 है ना टोटल. जब मैं सबको ऐड करता हूँ मुझे क्या मिलेगा? 5 in 5 L. सही मिलेगा? 5 5 कट गया, आपको मिल जाएगी L दोबारा. मतलब ये लेंथ आपको दोबारा मिल जाएगी. ये बस बताना चाहता था, करेक्ट. मिल गई आपको, चिंता नहीं. तो L by 5 सही समझा हमने. तो अगर लेंथ 5 भागों में डिवाइड होगी तो आपकी रेजिस्टेंस भी 5 भागों में डिवाइड हो जाएगी. R विल गेट डिवाइड इन टू R by 5, R by 5, R by 5, R by 5 and R by 5. खत्म. इतनी बात समझ में आ गई तो आगे का काम इजी है. क्या पूछा गया अभी? These parts are then connected in parallel. अब इन parts को parallel connect कर दिया, मतलब दिखा देता हूं आपको clearly. ये तो अभी बहुत बच्चों वाली खेल होगी अभी तो, है ना. इन सबको मैंने parallel connect कर दिया एक दूसरे से. तो जब मैंने इनको parallel connect कर दिया एक दूसरे से, parallel formula का formula बुला दो, resistance मिल जाएगा, है ना. तो नया resistance कितना होगा? 1 upon R dash, जो आपका नया रेजिस्टेंस है, that will be equal to 1 upon R by 5 plus 1 upon R by 5 plus 1 upon R by 5, है ना. R by 5 plus 1 upon R by 5 dot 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 plus 1 upon R by 5. इसके बीच में और दो R by 5 आया, dot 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 से. I am hoping कि आपको समझ में आ गया होगा. अब देखो आगे क्या होता है, ठीक है.
अभी आर बाई फाइव रेसिप्रोकेट होके 5/r बन जाएगा, क्योंकि 1/r/5 कुछ ज्यादा हो गया ना, तो 5/r हो जाएगा. तो दिस विल बी इक्वल टू 5/r + 5/r + 5/r + 5/r + 5/r बन गया. इतना समझ में आ गया? अब कर दो ऐड सबको, कर दो ऐड, क्या मिलेगा? When you add all of them, you will clearly come back to the same point. 1/r is equal to कितना? कलर चेंज कर देते हैं भाई, मजा आ रहा था. हाँ नहीं, ग्रीन दिखाई नहीं देगा, ब्लू. हाँ, 1/r कितना आ रहा था? 5/r + 5/r + 5/r + 5/r, सबका डिनोमिनेटर सेम है, सो द आंसर वुड बी r. और ऊपर हो जाएगा 5 + 5 + 5 + 5 + 5, तो आपका आंसर आ गया 25/r, which is 1/r. आपको 1/r है कि r डैश है? r डैश है ना, तो आपका आंसर कितना हो जाएगा? r डैश वुड बी इक्वल टू 25r. सॉरी, r/25, माय मिस्टेक, रेसिप्रोकेट किया, गलत किया. हाँ, क्या हो जाएगी? आंसर आ गया आपका r/25. सही, r/25, लेकिन ये फाइनल आंसर है? नहीं. क्यों? फाइनल क्वेश्चन क्या है आपका? पूछा गया है, इफ द इक्विवेलेंट रेशियोस ऑफ दिस कॉम्बिनेशन इज r डैश, जो आपको मिल गया है, देन द रेशियो ऑफ r/r, यानी कि रेशियो ऑफ r/r कितना होगा, ये निकालना है. दैट इज द फाइनल क्वेश्चन. तो रेशियो कितनी होगी भाई? कर दो रेशियो, r/r की रेशियो, r तो r ही है, r डैश है r/25, r कट गया, 25 ऊपर गया, तो r/r आपको आ जाएगा 25. r कट गया, 25 ऊपर चल जाएगा ना, 25 होगी, ऑप्शन डी. है ये थोड़ा ट्रिकी? नहीं बोलूंगा मैं, बिल्कुल नहीं बोलूंगा कि ये ट्रिकी है, क्योंकि भाई सिंपल सा क्वेश्चन था, बस ये बात समझनी थी आपको, जो पहली बात थी वो समझनी थी. ये समझ में आ गया तो बाकी तो फॉर्मूला है. तो दिस वॉज योर फर्स्ट क्वेश्चन इन द एक्सरसाइज. पीपल आर वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, और बहुत धमाके से स्टार्ट होता है आपका एक्सरसाइज. अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ, जो बहुत ही ज्यादा ईजी है. ठीक है, क्वेश्चन नंबर 2 क्या है? अरे इतना प्यारा ये क्वेश्चन है, बहुत इतना ईजी क्वेश्चन है ये, कि मतलब आपकी जान आ जाएगी इसमें, बहुत ईजी है. देखो क्या है, विच ऑफ द फॉलोइंग टर्म्स डज नॉट रिप्रेजेंट इलेक्ट्रिकल पावर इन अ सर्किट. पावर का फॉर्मूला क्या होता है? VI. हमारा पूरा हिस्सा पावर के मामले में यहां से स्टार्ट होता है, VI. अगर मैंने यहां पे ओम्स लॉ के बदले, तो VI फॉर्मूला तो सही है, सही है. V के बदले मैंने अगर ओम्स लॉ डाल दिया, दैट इज IR, क्या आ जाएगी मेरे को? P = I × I I²R. तो मतलब पहला फॉर्मूला भी करेक्ट है. अब अगर मैंने I के बदले दोबारा ओम्स लॉ डाल दिया, अगर मैंने I के बदले दोबारा ओम्स लॉ डाल दिया, दैट इज V/R, है ना? V = IR, I R नीचे आ गया तो V/R. ठीक है, क्या हो जाएगा? P = V²/R. सही, तीसरा फॉर्मूला, मतलब ये भी करेक्ट है. क्या बच गया? IR² आप कुछ भी कर लो, नहीं आने वाला. तो ऑप्शन बी इज द करेक्ट आंसर, विच इज नॉट द फॉर्मूला ऑफ पावर. यप. क्वेश्चन नंबर 3 इज इवन मोर इंटरेस्टिंग. क्वेश्चन नंबर 3 स्टेट्स दिस, एन इलेक्ट्रिकल बल्ब इज रेटेड 220 वोल्ट एंड 100 वॉट, व्हेन इट्स ऑपरेटेड ऑन 110 वोल्ट द पावर कंज्यूम विल बी हाउ मच. A very interesting question, I say. Very interesting question. करे मजा आएगा इसमें भी. चलो ठीक है, तो इसमें बहुत लोग एक डिफरेंट तरीके से करते हैं. उनका डिफरेंट तरीका ये है, मैं बताता हूँ, दो तरीके बताता हूँ आपको. ठीक है, पहले मैं लिख देता हूँ गिवन. गिवन क्या दिया हुआ है? यहाँ पे दो केसेस हैं. केस वन में आपके पास वोल्टेज है 220 और पावर है 100. ठीक है, फिर केस टू में आपको दिया गया है कि अब अगर मैंने वोल्टेज को 110 कर दिया तो पावर कितनी होगी. तो यहां पे जनरल मेथड क्या होगा? यहां देखो, बल्ब तो सेम है ना, इलेक्ट्रिकल डिवाइस सेम है, तो मैं क्या करूंगा? P = V²/R के फॉर्मूला से मैं रेजिस्टेंस निकालूंगा, इस बल्ब का रेजिस्टेंस निकालूंगा. मिल जाएगा मुझे रेजिस्टेंस, P और V दोनों पर है मेरे पास. अब ये जो रेजिस्टेंस है, क्योंकि बल्ब सेम है दोनों केसेस में, यहां पर भी रेजिस्टेंस सेम ही होगी. तो जब मैं P = V²/R फॉर्मूला यहां पे अप्लाई करूंगा, V है मेरे पास और R में इससे निकाल रहा हूं ऐसे भी, तो P मुझे वहां पे मिल जाएगी. तो ये एक प्रोसेस जनरली लोग अपनाते हैं, और मैंने आपको बता दिया बात. अब मैं ये कहता हूं यार, इसको थोड़ा सिंपल रखते हैं, थोड़ा सिंपल रखते हैं. कैसे? देखो ध्यान से. ठीक है, इसको मैं V1 P1 लिख देता हूं, V2 P2 लिख देता हूं. R तो कांस्टेंट है ना, P1 V1 P2 V2. अब एक काम करो, इन दोनों का रेशियो ले लो सीधा, P1/P2 का रेशियो ले लो. कितना हो जाएगा? P1/P2 = V1²/R / V2²/R. यार R तो वैसे भी कांस्टेंट ही है, आप यहां से लेके वहां डालो, वहां से लेके यहां डालो, R तो कांस्टेंट है ना, तो R कट जाएगा. R तो इक्वल वैल्यू है, तो क्या बच गया? V1² / V2²
V1 है आपके पास, V2 है आपके पास, P1 है, P2 निकल ही जाएगी, है ना? देखो P2 वहां ले आओ, तो P2 would be equal to, P2 यहां ले आया मैं, तो P1 into V2 square divided by V1 square. Every other value you have, P1 is equal to 100 into V2 square, यानी कि 110 का square, 110 into 110 divided by V1 square, 220 to 220, 220 into 220. कितना इजी हो गया देखो, कितना ज्यादा इजी हो गया देखो, 110 ones, 110 twos, 110 ones, 110 twos, 2 ones, 250s, 2 ones, 225s, 25 volts. बहुत ही ज्यादा इजी क्वेश्चन है नहीं? अगर आप रेजिस्टेंस के मेथड से जाते तो आपको रेजिस्टेंस निकालने में टाइम लगता, रेजिस्टेंस को वहां पर डाल के पावर निकालने में टाइम लगता, आप सीधा यहाँ पे रेशियो निकाल दो, कट जाएगा, सीधा ये डाल दो, खत्म. ये अब आपकी मर्जी, क्यों आपको कौन सा सवाल इजी लगता, कौन सा मेथड इजी लगता है आपको, आपके ऊपर छोड़ देता हूं मैं. उसके अलावा मैंने बहुत बच्चों की गलती करते हुए देखा है कि सर वोल्टेज आधी हो रही है, 220 से 110 हो रही है, पावर भी आधी हो रही जानी चाहिए ना, 100 से 50 हो जाएगा, सर सीधा जाके 50 वोल्ट पे क्लिक कर देते हैं, बड़ी गलती हो जाएगी. ये बात समझने आपको कि इट्स P इज इक्वल टू V स्क्वायर अपॉन R. अगर सिर्फ V अपॉन R होता तब आप सही होते, लेकिन स्क्वायर रूट आ रहा है ना. चलो, आई एम होपिंग कि आपको बात समझ में आ गई. दैट्स ऑल, जो भी मैंने आज सिखाया, जो भी मैंने आपको कोई लिख के दिया, आपको PDF मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में विद इन 24 आवर्स. टू डेफिनेटली चेक दैट आउट एंड डाउनलोड कर लेना. तो बच्चों, आज हमने कर लिया एक्सरसाइज क्वेश्चन के पहले 3 क्वेश्चंस. नेक्स्ट सेशन में हम करने वाले एक्सरसाइज के 4th, 5th, and 6th क्वेश्चंस. डू नॉट मिस दैट सेशन आउट एज वेल. डू डेफिनेटली लाइक दिस सेशन इफ इन केस यू एंजॉयड इट, एंड इफ इन केस यू लव्ड इट, सब्सक्राइब टू द चैनल एंड डू नॉट फॉरगेट टू प्रेस द बेल आइकन एंड ऑल्सो शेयर दिस वीडियो एज मच एज पॉसिबल. कमेंट्स में मुझे बताओ अगर इस सेशन को रिलेटेड कोई डाउट है और कितना ज्यादा मजा आया इस सेशन को देखकर. 20 विद द नेक्स्ट टाइम पीपल, दिस अभिषेक साइनिंग ऑफ. एंजॉय योर लाइफ, स्टे होम, स्टे सेफ एंड स्टे स्ट्रॉन्ग. आई डेफिनेटली कैच यू लेटर इन द नेक्स्ट NCERT सीरीज. बाय.